हेलो दोस्त, मैं जा रही हूँ बेसन की सब्ज़ी बनाने। हो सके भी बना के देखिएगा मेरे तरह। मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ बेसन की सब्ज़ी। कैसे अलग तरीके, हर कुछ हट के अलग तरीके से बना रही हूँ। आप देखते रहिए कैसे बना रही हूँ। देखिए, बेसन को लिए हुए मैंने घोल करके इसको अच्छी तरह से घोल करके उसमें सब मसाले डाल के अब इसको बरका दिए हैं। बरकाने के बाद इसको थाली में रखेंगे। देखिए, मैंने थाली में रख दिया और इसको इसी तरह से फैला करके रख देंगे। ठंडा होने के बाद इसको काटेंगे चाकू से। इसे मसाले तैयार किए हैं, सरसों लहसुन का मसाला है। और ये देखिए ठंडा हो गया, इसको काट भी लिए अलग अलग करके इसे फ्राई करेंगे। कट कर लिए हैं, इसको फ्राई करेंगे। मैं आपको शॉर्टकट में बता रही हूँ, जल्दी बन सके। बहुत कम समय लगता है इसको बनाने में, बस थोड़ी देर में ही बन जाता है। देखिए मैं फ्राई कर रही हूँ, अच्छी तरह से इसको फ्राई कर दिया। देख सकते हैं, देखिए यहाँ मेरा फ्राई हो चुका है। अब मैं मसाले तैयार करूँगी। मसाले के लिए सरसों था, इसमें हरी मिर्च लाल मिर्च डाल रही हूँ। उसके बाद हल्दी डालूँगी। बस हो गया, इतना ही मसाला का काम है। और मैं गैस चला ली हूँ। अब इसमें मसाले भूजेंगे। मसाले भूजने के लिए मैंने पहले तेल डाल दिए। तेल गरम हो गया तो उसमें फ़ौरन डाल दिए सरसों और मिर्ची, बस इतना ही। उसके बाद मसाले डालेंगे। डाल दिए मसाले और अब इसमें इसको अच्छी तरह से भूजेंगे तेल छूटने तक। देखिए भुजा गया है। अभी वो अच्छी तरह से भुज गया। अब इसमें पानी डालेंगे। देखिए मैं पानी डाल दी हूँ। पानी डालने के बाद इसमें फ्राई की हुई बेसन डालूँगी और उसके बाद उबाल आने तक इसको बरकाऊँगी। बस हो गया, बेसन की तैयार सब्ज़ी तैयार। बस इतना ही बेसन डाल रही हूँ। इसको उबाल आने तक बरकाऊँगी। देखते रहिए, बहुत जल्दी तैयार हो जाता है दोस्तों। बना कर ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा भी लगता है। कम टाइम में बन भी जाता है। नमक डालना मैं पहले भूल गई थी, नमक डाल रही हूँ। स्वाद अनुसार आप भी नमक डाल दीजिए। और 10-15 मिनट पर बस 5 मिनट इसको भी उबाल करेंगे, उबल जाएगा। बस उबाल आ गया। देखिए अच्छी तरह से हो गया है। हो गया सब्ज़ी तैयार, आप खा सकते हैं परोस।